नमस्कार दोस्तों, चंद्रा बोरवेल इंटेलिजेंस टीम आपके लिए लेकर आया है बहुत ही शानदार देसी जुगाड़। जी हाँ दोस्तों, क्या आप भी ज्यादा मात्रा में खेती करते हैं? क्या आपके पास भी 10 से ज्यादा बोरवेल है और आप भी बोरवेल के किसी भी प्रकार की समस्या के लिए लेबर के लिए परेशान होते हैं? तो अब आपको परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। चंद्रा बोरवेल इंटेलिजेंस टीम के द्वारा एक ऐसा देसी जुगाड़ मशीन बनाया गया है दोस्तों, जिसे आप देख सकते हैं। मशीन बहुत ही आसान तरीके से वर्क करती है और बहुत ही आसान तरीका से आपका जो बोरवेल होता है उसको निकालता है। और इसमें आपको ज्यादा लेबर की जरूरत नहीं है, मात्र 2 से 3 लोग ही मिलकर इस मशीन को ऑपरेटिंग कर सकते हैं और बड़े से बड़े बोरवेल को जो है इस मशीन की सहायता से आसानी से निकाला जा सकता है। आप इस मशीन को कहीं भी किसी भी जगह पर जो है आप इस मशीन को आसानी से मोटरसाइकिल के सहायता से ले जा सकते हैं दोस्तों। और यह मशीन जो है बहुत ही आसान तरीका से वर्क करता है। आप देख सकते हैं 2 लोग ही इसको बाइक में कहीं भी ले जा सकते हैं। आपको इस मशीन की विशेषता बताता हूं दोस्तों। इस मशीन को आप सिंगल ऑपरेटर करोगे और एक बंदा जो है पाइप खींचने के लिए या केबल को पकड़ने के लिए लगेगा। तो मात्र 2 से 3 लोग ही मिलकर जो है आप कितना भी, चाहे 10 HP, 15 HP, 20 HP, जितना का भी मोटर हो, आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप हमारे दिए गए नंबर पर आप हमें संपर्क कीजिए और मशीन का सारा डिटेल आपको फोन पे बताया जाएगा। और हमारे यहाँ जो भी इस मशीन को खरीदेगा उसको 15 दिन का फ्री ट्रेनिंग दिया जाएगा और इस मशीन को ऑल इंडिया कहीं भी आप बोलो वहां डिलीवर करके दिया जाएगा। तो दोस्तों, आप हमें नीचे दिए गए हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।